बर्फी खंदा नहीं मस्त है। दी नोक दे ओ भगवी नोक बंदा थका छोड़े में जीता मैं जितना समय में रहेगा ना 9 महीने थोड़ा खुला दे रोडे ना ये काम का चीज है मोरा में ट्रा ना भाई ना ना इसकी खोआ से ये मदी मारे सही है चिट्टे रही है जो वही भैंस के गंगा लगी तो ठीक से ओ बग्गे रूहिले हां ऐसा मेरे जो बाहर जंगली हुई तो भैंस देंगे तकरीबन 15-20 टोले तो बच्चे होने हां इधर आने ना वाला टोले होने जरे बड़ा छोटी कम देवा